Subscribe and press the bell icon for latest update. नींद सबको प्यारी होती है और जब नींद में दखल हो जाए तो गुस्सा भी बहुत आता है। हम बात कर रहे हैं खर्राटे की। जी हाँ, खर्राटे आने को ज़्यादातर लोग नज़रअंदाज कर देते हैं क्योंकि इसे वे एक सामान्य प्रक्रिया मान लेते हैं, जबकि नींद के वक्त खर्राटे लेना एक शारीरिक समस्या है। ये समस्या पुरुष या महिला किसी को भी हो सकती है। खर्राटे आपके खराब स्वास्थ्य का संकेत तो देते ही है, साथ ही इसके वजह से आपके आसपास सोने वाला व्यक्ति भी परेशान होता है और उसकी नींद में खलल पड़ता है। नाक में तकलीफ, गले में तकलीफ, मोटापा, बुढ़ापा, सांस की नली का संकीर्ण हो जाना, नशा, धूम्रपान और आपके सोने की पोजीशन आदि ऐसे कई कारण हैं जिसकी वजह से व्यक्ति को खर्राटे आ सकते हैं। लेकिन इन खर्राटों का योगासन और प्राणायाम द्वारा ठीक भी किया जा सकता है। इन आसनों में नियमित अभ्यास से 2 हफ्ते में आपके खर्राटों की समस्या खत्म हो जाएगी। ये एक ऐसा आसन है जिसमें हमारे शरीर का आकार सिंह यानी शेर की तरह हो जाता है, इसीलिए इसे सिंहासन कहते हैं। इसे खोलकर सामने रखें। पैच इसे करने के लिए सबसे पहले वज्रासन की मुद्रा में बैठ जाएं। घुटनों को खोलकर सामने रखें। दोनों हाथों को जमीन पर रखते हुए हाथों की उंगलियां पीछे की ओर करके पैरों के बीच को सीधा रखें। लंबी गहरी सांस भरें और जबान को बाहर निकालें। दोनों आंखों में भूमध्य में देखते हुए मुंह को जितना हो सके खोल दें। इसके बाद सांस को लंबे निकालते हुए शेर के समान गर्जना करें। इस क्रिया को गर्जना के साथ कम से कम 10 से 15 बार अभ्यास करें। यह आसन खर्राटे के लिए सबसे अच्छा माना जाता है। इसके अभ्यास में मुंह, दांत, जीभ और गले की सभी बीमारियां भी दूर हो जाती हैं। अगर आप बोलते समय तुतलाते हैं या कोई अक्षर विशेष आपके गले में नहीं निकलता तो यह आसन इसमें भी लाभकारी होता है। इस आसन से थायराइड की समस्या भी दूर होती है। दूसरा आसन है अनुलोम और विलोम। अनुलोम विलोम के नियमित अभ्यास से कई तरह की शारीरिक समस्याओं से हमेशा के लिए निजात मिलता है। खर्राटों के लिए अनुलोम विलोम का दिन में 3 से 5 बार अभ्यास करें। इसके करने से खर्राटों के साथ साथ दिल की बीमारियां, तनाव और डिप्रेशन की समस्या भी दूर होती है। इसके अलावा इससे आपकी स्किन पर ग्लो भी बढ़ता है। वहीं ऊ का उच्चारण आप कर सकते हैं। ऊ एक ऐसा शब्द है जिसके नियमित उच्चारण से मस्तिष्क की सुप्त शक्तियां जागृत होती हैं। रोज सुबह भोर में ऊ रटने से शरीर निरोगी और दिमाग शांत रहता है। वहीं कुछ लोग आप देखते होंगे कि ओम का जाप करते हैं। इसे करने के लिए सुखासन का पद्मासन की मुद्रा में बैठ जाएं। अब अपनी आंखों को बंद कर लें और दोनों हाथ ज्ञान की मुद्रा में रख लें। अब लंबी गहरी सांस भरते हुए ऊ का उच्चारण करें और उच्चारण पर पूरा ध्यान केंद्रित करें। रोज यही अभ्यास 10 मिनट तक करने से खर्राटों से राहत मिलती है और गहरी नींद आती है। इसके उच्चारण से रक्त शुद्ध होता है और रक्त का संचार भी बढ़ता है। तो आप भी इन उपायों को करें और चैन की नींद लें, साथ ही अपने पास सोने वाले लोगों को भी चैन की नींद लेने दें। क्यूरेन न्यूज रूम की रिपोर्ट। Subscribe and press the bell icon for latest update.